जैसे ही सूर्य उथल पुथल भरे समुद्र पर उगता है, एक मध्ययुगीन मछली पकड़ने वाला गांव सुनहरे प्रकाश में जाग उठता है। गांव की जागृति के बीच नरेंद्र कुमार, समय से सहेजे हुए एक मछुआरा, अपनी छोटी नाव को सावधानी पूर्वक तैयार करते हैं। उनका हर क्रिया समुद्र के साथ उनके बंधन का प्रमाण है। अनुभवी हाथों से नरेंद्र अपने जालों की मरम्मत करते हैं। उनकी आंखों में एक शांत दृढ़ संकल्प झलकता है, जो उनकी लचीलापन और समुद्र से संबंध को दर्शाता है। महासागर की शांति टूटती है जब संकटग्रस्त चीखें गूंजती हैं। एक विशाल व्हेल रस्सियों में फंसी अपनी जान के लिए लड़ रही है। क्षितिज पर एक समुद्री डाकू जहाज प्रकट होता है। उसकी खुरदरी क्रू क्रूर आनंद में लीन। उनकी हंसी व्हेल की आने वाली विनाश की ठंडी प्रस्तावना है। समुद्री डाकुओं की दुष्ट मंशा को समझते हुए नरेंद्र एक कठिन विकल्प का सामना करते हैं। या तो निष्क्रिय रहना या इन बेरहम शिकारियों को चुनौती देकर कोमल दिग्गज को बचाना। चतुराई और बहादुरी के साथ नरेंद्र रक्त पिपासु समुद्री डाकुओं को विचलित करते हैं, उनके कोमल दिग्गज को बंदी बनाने वाली रस्सियों को काटते हुए। एक रोमांचक पीछा शुरू होता है जब समुद्री डाकू क्रोध से भरकर नरेंद्र के वीर कार्य को रोकने की कोशिश करते हैं। उनकी लालच उनके निस्वार्थ कार्य के खिलाफ टकराती है। एक विजयी क्षण में व्हेल गहराइयों में कूद पड़ती है, अपनी बंदिशों से मुक्त हो जाती है। डाकुओं का क्रोध तूफानी जलराशि पर गूंजते हुए रह जाता है। शांत समुद्र की ओर देखते हुए उसे एक मंद गुंजित व्हेल गीत मिलता है, उसकी यात्रा की मौन स्वीकृति। रात की शांति में महासागर की गहराइयों से एक मूक धन्यवाद गूंजता है। मनुष्य और प्रकृति को कृतज्ञता के एक साझा क्षण में जोड़ता है। जैसे ही सूर्य उथल पुथल भरे समुद्र पर उगता है, एक मध्ययुगीन मछली पकड़ने वाला गांव सुनहरे प्रकाश में जाग उठता है। गांव की जागृति के बीच नरेंद्र कुमार, समय से सहेजे हुए एक मछुआरा, अपनी छोटी नाव को सावधानी पूर्वक तैयार करते हैं। उनका हर क्रिया समुद्र के साथ उनके बंधन का प्रमाण है। अनुभवी हाथों से नरेंद्र अपने जालों की मरम्मत करते हैं। उनकी आंखों में एक शांत दृढ़ संकल्प झलकता है, जो उनकी लचीलापन और समुद्र से संबंध को दर्शाता है। महासागर की शांति टूटती है जब संकटग्रस्त चीखें गूंजती हैं। एक विशाल व्हेल रस्सियों में फंसी अपनी जान के लिए लड़ रही है। क्षितिज पर एक समुद्री डाकू जहाज प्रकट होता है। उसकी खुरदरी क्रू क्रूर आनंद में लीन। उनकी हंसी व्हेल की आने वाली विनाश की ठंडी प्रस्तावना है। समुद्री डाकुओं की दुष्ट मंशा को समझते हुए नरेंद्र एक कठिन विकल्प का सामना करते हैं। या तो निष्क्रिय रहना या इन बेरहम शिकारियों को चुनौती देकर कोमल दिग्गज को बचाना। चतुराई और बहादुरी के साथ नरेंद्र रक्त पिपासु समुद्री डाकुओं को विचलित करते हैं, उनके कोमल दिग्गज को बंदी बनाने वाली रस्सियों को काटते हुए। एक रोमांचक पीछा शुरू होता है जब समुद्री डाकू क्रोध से भरकर नरेंद्र के वीर कार्य को रोकने की कोशिश करते हैं। उनकी लालच उनके निस्वार्थ कार्य के खिलाफ टकराती है। एक विजयी क्षण में व्हेल गहराइयों में कूद पड़ती है, अपनी बंदिशों से मुक्त हो जाती है। डाकुओं का क्रोध तूफानी जलराशि पर गूंजते हुए रह जाता है। शांत समुद्र की ओर देखते हुए उसे एक मंद गुंजित व्हेल गीत मिलता है, उसकी यात्रा की मौन स्वीकृति। रात की शांति में महासागर की गहराइयों से एक मूक धन्यवाद गूंजता है। मनुष्य और प्रकृति को कृतज्ञता के एक साझा क्षण में जोड़ता है। जैसे ही सूर्य उथल पुथल भरे समुद्र पर उगता है, एक मध्ययुगीन मछली पकड़ने वाला गांव सुनहरे प्रकाश में जाग उठता है। गांव की जागृति के बीच नरेंद्र कुमार, समय से सहेजे हुए एक मछुआरा, अपनी छोटी नाव को सावधानी पूर्वक तैयार करते हैं। उनका हर क्रिया समुद्र के साथ उनके बंधन का प्रमाण है। अनुभवी हाथों से नरेंद्र अपने जालों की मरम्मत करते हैं। उनकी आंखों में एक शांत दृढ़ संकल्प झलकता है, जो उनकी लचीलापन और समुद्र से संबंध को दर्शाता है। महासागर की शांति टूटती है जब संकटग्रस्त चीखें गूंजती हैं। एक विशाल व्हेल रस्सियों में फंसी अपनी जान के लिए लड़ रही है। क्षितिज पर एक समुद्री डाकू जहाज प्रकट होता है। उसकी खुरदरी क्रू क्रूर आनंद में लीन। उनकी हंसी व्हेल की आने वाली विनाश की ठंडी प्रस्तावना है। समुद्री डाकुओं की दुष्ट मंशा को समझते हुए नरेंद्र एक कठिन विकल्प का सामना करते हैं। या तो निष्क्रिय रहना या इन बेरहम शिकारियों को चुनौती देकर कोमल दिग्गज को बचाना। चतुराई और बहादुरी के साथ नरेंद्र रक्त पिपासु समुद्री डाकुओं को विचलित करते हैं, उनके कोमल दिग्गज को बंदी बनाने वाली रस्सियों को काटते हुए। एक रोमांचक पीछा शुरू होता है जब समुद्री डाकू क्रोध से भरकर नरेंद्र के वीर कार्य को रोकने की कोशिश करते हैं। उनकी लालच उनके निस्वार्थ कार्य के खिलाफ टकराती है। एक विजयी क्षण में व्हेल गहराइयों में कूद पड़ती है,
अपनी बंदिशों से मुक्त हो जाती है। डाकुओं का क्रोध तूफानी जलराशि पर गूंजते हुए रह जाता है। शांत समुद्र की ओर देखते हुए उसे एक मंद गुंजित भेल गीत मिलता है, उसकी यात्रा की मौन स्वीकृति। रात की शांति में महासागर की गहराइयों से एक मूक धन्यवाद गूंजता है, मनुष्य और प्रकृति को कृतज्ञता के एक साझा क्षण में जोड़ता है। जैसे ही सूर्य उथल पुथल भरे समुद्र पर उगता है, एक मध्ययुगीन मछली पकड़ने वाला गांव सुनहरे प्रकाश में जाग उठता है। गांव की जागृति के बीच नरेंद्र कुमार, समय से सहेजे हुए एक मछुआरा, अपनी छोटी नाव को सावधानी पूर्वक तैयार करते हैं। उनका हर क्रिया समुद्र के साथ उनके बंधन का प्रमाण है। अनुभवी हाथों से नरेंद्र अपने जालों की मरम्मत करते हैं। उनकी आंखों में एक शांत दृढ़ संकल्प झलकता है, जो उनकी लचीलापन और समुद्र से संबंध को दर्शाता है। महासागर की शांति टूटती है जब संकटग्रस्त चीखें गूंजती हैं। एक विशाल भेल रस्सियों में फंसी अपनी जान के लिए लड़ रही है। क्षितिज पर एक समुद्री डाकू जहाज प्रकट होता है, उसकी खुरदरी क्रू क्रूर आनंद में लीन। उनकी हंसी भेल की आने वाली विनाश की ठंडी प्रस्तावना है। समुद्री डाकुओं की दुष्ट मंशा को समझते हुए नरेंद्र एक कठिन विकल्प का सामना करते हैं, या तो निष्क्रिय रहना या इन बेरहम शिकारियों को चुनौती देकर कोमल दिग्गज को बचाना। चतुराई और बहादुरी के साथ नरेंद्र रक्त पिपासु समुद्री डाकुओं को विचलित करते हैं, उनके कोमल दिग्गज को बंदी बनाने वाली रस्सियों को काटते हुए। एक रोमांचक पीछा शुरू होता है जब समुद्री डाकू क्रोध से भरकर नरेंद्र के वीर कार्य को रोकने की कोशिश करते हैं। उनकी लालच उनके निस्वार्थ कार्य के खिलाफ टकराती है। एक विजयी क्षण में भेल गहराइयों में कूद पड़ती है, अपनी बंदिशों से मुक्त हो जाती है। डाकुओं का क्रोध तूफानी जलराशि पर गूंजते हुए रह जाता है। शांत समुद्र की ओर देखते हुए उसे एक मंद गुंजित भेल गीत मिलता है, उसकी यात्रा की मौन स्वीकृति। रात की शांति में महासागर की गहराइयों से एक मूक धन्यवाद गूंजता है, मनुष्य और प्रकृति को कृतज्ञता के एक साझा क्षण में जोड़ता है। जैसे ही सूर्य उथल पुथल भरे समुद्र पर उगता है, एक मध्ययुगीन मछली पकड़ने वाला गांव सुनहरे प्रकाश में जाग उठता है। गांव की जागृति के बीच नरेंद्र कुमार, समय से सहेजे हुए एक मछुआरा, अपनी छोटी नाव को सावधानी पूर्वक तैयार करते हैं। उनका हर क्रिया समुद्र के साथ उनके बंधन का प्रमाण है। अनुभवी हाथों से नरेंद्र अपने जालों की मरम्मत करते हैं। उनकी आंखों में एक शांत दृढ़ संकल्प झलकता है, जो उनकी लचीलापन और समुद्र से संबंध को दर्शाता है। महासागर की शांति टूटती है जब संकटग्रस्त चीखें गूंजती हैं। एक विशाल भेल रस्सियों में फंसी अपनी जान के लिए लड़ रही है। क्षितिज पर एक समुद्री डाकू जहाज प्रकट होता है, उसकी खुरदरी क्रू क्रूर आनंद में लीन। उनकी हंसी भेल की आने वाली विनाश की ठंडी प्रस्तावना है। समुद्री डाकुओं की दुष्ट मंशा को समझते हुए नरेंद्र एक कठिन विकल्प का सामना करते हैं, या तो निष्क्रिय रहना या इन बेरहम शिकारियों को चुनौती देकर कोमल दिग्गज को बचाना। चतुराई और बहादुरी के साथ नरेंद्र रक्त पिपासु समुद्री डाकुओं को विचलित करते हैं, उनके कोमल दिग्गज को बंदी बनाने वाली रस्सियों को काटते हुए। एक रोमांचक पीछा शुरू होता है जब समुद्री डाकू क्रोध से भरकर नरेंद्र के वीर कार्य को रोकने की कोशिश करते हैं। उनकी लालच उनके निस्वार्थ कार्य के खिलाफ टकराती है। एक विजयी क्षण में भेल गहराइयों में कूद पड़ती है, अपनी बंदिशों से मुक्त हो जाती है। डाकुओं का क्रोध तूफानी जलराशि पर गूंजते हुए रह जाता है। शांत समुद्र की ओर देखते हुए उसे एक मंद गुंजित भेल गीत मिलता है, उसकी यात्रा की मौन स्वीकृति। रात की शांति में महासागर की गहराइयों से एक मूक धन्यवाद गूंजता है, मनुष्य और प्रकृति को कृतज्ञता के एक साझा क्षण में जोड़ता है। जैसे ही सूर्य उथल पुथल भरे समुद्र पर उगता है, एक मध्ययुगीन मछली पकड़ने वाला गांव सुनहरे प्रकाश में जाग उठता है। गांव की जागृति के बीच नरेंद्र कुमार, समय से सहेजे हुए एक मछुआरा, अपनी छोटी नाव को सावधानी पूर्वक तैयार करते हैं। उनका हर क्रिया समुद्र के साथ उनके बंधन का प्रमाण है। अनुभवी हाथों से नरेंद्र अपने जालों की मरम्मत करते हैं। उनकी आंखों में एक शांत दृढ़ संकल्प झलकता है, जो उनकी लचीलापन और समुद्र से संबंध को दर्शाता है। महासागर की शांति टूटती है जब संकटग्रस्त चीखें गूंजती हैं। एक विशाल भेल रस्सियों में फंसी अपनी जान के लिए लड़ रही है। क्षितिज पर एक समुद्री डाकू जहाज प्रकट होता है, उसकी खुरदरी क्रू क्रूर आनंद में लीन। उनकी हंसी भेल की आने वाली विनाश की ठंडी प्रस्तावना है। समुद्री डाकुओं की दुष्ट मंशा को समझते हुए नरेंद्र एक कठिन विकल्प का सामना करते हैं, या तो निष्क्रिय रहना या इन बेरहम शिकारियों को चुनौती देकर
कोमल दिग्गज को बचाना। चतुराई और बहादुरी के साथ नरेंद्र रक्त पिपासु समुद्री डाकुओं को विचलित करते हैं, उनके कोमल दिग्गज को बंदी बनाने वाली रस्सियों को काटते हुए। एक रोमांचक पीछा शुरू होता है जब समुद्री डाकू क्रोध से भरकर नरेंद्र के वीर कार्य को रोकने की कोशिश करते हैं। उनकी लालच उनके निस्वार्थ कार्य के खिलाफ टकराती है। एक विजयी क्षण में व्हेल गहराइयों में कूद पड़ती है, अपनी बंदिशों से मुक्त हो जाती है। डाकुओं का क्रोध तूफानी जलराशि पर गूंजते हुए रह जाता है। शांत समुद्र की ओर देखते हुए उसे एक मंद गुंजित व्हेल गीत मिलता है, उसकी यात्रा की मौन स्वीकृति। रात की शांति में महासागर की गहराइयों से एक मूक धन्यवाद गूंजता है, मनुष्य और प्रकृति को कृतज्ञता के एक साझा क्षण में जोड़ता है। जैसे ही सूर्य उथल पुथल भरे समुद्र पर उगता है, एक मध्ययुगीन मछली पकड़ने वाला गांव सुनहरे प्रकाश में जाग उठता है। गांव की जागृति के बीच नरेंद्र कुमार, समय से सहेजे हुए एक मछुआरा, अपनी छोटी नाव को सावधानी पूर्वक तैयार करते हैं। उनका हर क्रिया समुद्र के साथ उनके बंधन का प्रमाण है। अनुभवी हाथों से नरेंद्र अपने जालों की मरम्मत करते हैं। उनकी आंखों में एक शांत दृढ़ संकल्प झलकता है जो उनकी लचीलापन और समुद्र से संबंध को दर्शाता है। महासागर की शांति टूटती है जब संकटग्रस्त चीखें गूंजती हैं। एक विशाल व्हेल रस्सियों में फंसी अपनी जान के लिए लड़ रही है। क्षितिज पर एक समुद्री डाकू जहाज प्रकट होता है, उसकी खुरदरी क्रू क्रूर आनंद में लीन। उनकी हंसी व्हेल की आने वाली विनाश की ठंडी प्रस्तावना है। समुद्री डाकुओं की दुष्ट मंशा को समझते हुए नरेंद्र एक कठिन विकल्प का सामना करते हैं, या तो निष्क्रिय रहना या इन बेरहम शिकारियों को चुनौती देकर कोमल दिग्गज को बचाना। चतुराई और बहादुरी के साथ नरेंद्र रक्त पिपासु समुद्री डाकुओं को विचलित करते हैं, उनके कोमल दिग्गज को बंदी बनाने वाली रस्सियों को काटते हुए। एक रोमांचक पीछा शुरू होता है जब समुद्री डाकू क्रोध से भरकर नरेंद्र के वीर कार्य को रोकने की कोशिश करते हैं। उनकी लालच उनके निस्वार्थ कार्य के खिलाफ टकराती है। एक विजयी क्षण में व्हेल गहराइयों में कूद पड़ती है, अपनी बंदिशों से मुक्त हो जाती है। डाकुओं का क्रोध तूफानी जलराशि पर गूंजते हुए रह जाता है। शांत समुद्र की ओर देखते हुए उसे एक मंद गुंजित व्हेल गीत मिलता है, उसकी यात्रा की मौन स्वीकृति। रात की शांति में महासागर की गहराइयों से एक मूक धन्यवाद गूंजता है, मनुष्य और प्रकृति को कृतज्ञता के एक साझा क्षण में जोड़ता है।